आमतौर पर जब हमें सर्दी जुकाम या नाक से संबंधित एलर्जी होती है, तब हमें बार बार छींक आने लगती है। पर जब हम गहरी नींद में होते हैं, तो हमें छींक नहीं आती। दरअसल, गहरी नींद में छींक से संबंधित नसें आराम की स्थिति में होती हैं और इस वजह से आपका शरीर उत्तेजनाओं के प्रति कम प्रतिक्रियाशील होता है और छींक आने की संभावना कम होती है। ये विशेष रूप से तब होता है जब आप रैपिड आई मूवमेंट आरईएम स्लीप साइकिल में प्रवेश करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो महेश बिरला को फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।